नमस्कार मित्रों, आज हम रश्मि रथी के 5वें सर्ग का काव्य पाठ करने जा रहे हैं, जिसमें महाभारत के उस भाग का वर्णन है जब युद्ध से पूर्व कुंती कर्ण के पास जाती है और उसे अपने पुत्र होने का भेद बताती है, जिससे कर्ण बहुत व्यथित होता है और कुंती उससे आग्रह करती है कि वह दुर्योधन का साथ छोड़कर पांडवों के पक्ष में आकर युद्ध करे। लेकिन कर्ण ने उसे मना कर दिया और उससे एक वचन दिया कि वह अर्जुन के अलावा किसी भी पांडु पुत्र का वध नहीं करेगा। तो आइए अब हम इस काव्य पाठ का प्रारंभ करते हैं। आ गया काल विकराल शांति के क्षय का, निर्दिष्ट लग्न धरती पर खंड प्रलय का, हो चुकी पूर्ण योजना नियति की सारी, कल ही होगा आरंभ समर अति भारी। कल जैसे ही पहली मारीची फूटेगी, रण में सर पर चढ़ महामृत्यु जब छूटेगी, संहार मचेगा तिमिर घोर छाएगा, सारा समाज द्रगवंचित हो जाएगा। जन जन स्वजनों के लिए कुटिल यम होगा, परिजन परिजन के हित कृतांत सम होगा। कल से भाई भाई के प्राण हरेंगे, नर ही नर को सूडित में स्नान करेंगे। सुध बुध खो बैठी हुई समर चिंतन में, कुंती व्याकुल हो उठी सोच कुछ मन में। हे राम नहीं क्या यह संयोग हटेगा, सचमुच ही क्या कुंती का हृदय फटेगा। एक ही गोद के लाल कोख के भाई, सत्य ही लड़ेंगे हो दो और लड़ाई। सत्य ही कर्ण अनुजों के प्राण हरेगा, अथवा अर्जुन के हाथों स्वयं मरेगा। दो में जिसका उर फटे फटूंगी मैं ही, जिसकी भी गर्दन कटे कटूंगी मैं ही। पार्थ को कर्ण या पार्थ कर्ण को मारे, बरसेंगे किस पर मुझे छोड़ अंगारे। भगवान सुनेगा कथा कौन यह मेरी, समझेगा जग में व्यथा कौन यह मेरी। हे राम निरावृत किए बिना वीणा को, है कौन हरेगा जो मेरी पीड़ा को। गंधारी महिमा मई भीष्म गुरुजन हैं, धृतराष्ट्र खिन्न जग से हो रहे विमन हैं। तब भी उनसे यदि कहूँ करेंगे क्या वे, मेरी मणि मेरे हाथ धरेंगे क्या वो। यदि कहूँ युधिष्ठिर से यह मलिन कहानी, गल कर रह जाएगा वह भावुक ज्ञानी। तो चलो कर्ण से ही मिल बात करूं मैं, सामने उसी के अंतर खोल धरूं मैं। लेकिन कैसे उसके समक्ष जाऊंगी, किस तरह उसे अपना मुख दिखलाऊंगी। मांगता विकल हो वस्तु आज जो मन है, बीता विरुद्ध उसके समग्र जीवन है। क्या समाधान होगा दुखित के क्रम का, उत्तर दूंगी क्या निज आचरण विषम का। किस तरह कहूंगी पुत्र गोद में आ तू, इस पाषाणी जननी का हृदय जुड़ा तो। चिंता कुल उलझी हुई व्यथा में मन से, बाहर आई कुंती विदुर भवन से। सामने तपन को देख तनिक घबरा कर, सितकेसी संभ्रय मई चली सकुचाकर। उड़ती वितर्क धागे पर चंच सरीखी, सुधियों में सहती चोट प्राण पर तीखी। आशा अभिलाषा भरी डरी भरमाई, कुंती ज्यों त्यों जानवी तीर पर आई। दिन मणि पश्चिम की ओर क्षितिज के ऊपर, थे घट उड़ेलते खड़े कनक के भू पर। लालिमा वहां अग जग को नहलाते थे, खुद भी लज्जा से लाल हुए जाते थे। राधेय सांध्य पूजन में ध्यान लगाए, था खड़ा विमल जल में युग बाहु उठाए। तन में रब का अप्रतिम तेज जगता था, दीपित ललाट अपकार सहृदय लगता था। मानो युग स्वर्णिम शिखर मूल में आकर, हो बैठ गया सचमुच ही सिमट विभा कर। अथवा मस्तक पर अरुण देवता को ले, हो खड़ा तीर पर गरुण पंख निज खोले। या दो आर्चियां विशाल पुनीत अनल की, हो सजा रही आरती विभा मंडल की। अथवा अगाध कंचन में कहीं नहाकर, मैं नाक सैल हो खड़ा बाहु फैलाकर। सुत की शोभा को देख मोद में फूली, कुंती क्षण भर को व्यथा वेदना भूली। भर कर ममता
पैसे निष्पलक नयन को, वह खड़ी सींचती रही पुत्र के तन को। आहट पाकर जब ध्यान कर्ण ने खोला, कुंती को सन्मुख देख विनित यह बोला। पद पर अंतर का भक्ति भाव धरता हूँ, राधा का सुत मैं देवी नमन करता हूँ। हैं आप कौन, किस लिए यहाँ आई हैं, मेरे निमित्त आदेश कौन सा लाई हैं। यह कुरुक्षेत्र की भूमि युद्ध का स्थल है, अस्मित हुआ चाहता विवाह मंडल है। सूना गौघट यह घाट महाभयकारी, उस पर भी प्रवया आप अकेली नारी। है कौन देवी कहिए, क्या काम करूं मैं, क्या भक्ति भेंट चरणों पर ध्यान धरूं मैं। सुन गिरा गूढ़ कुंती पर धीरज छूटा, भीतर का क्लेश अपार अश्रु बन फूटा। विगलित हो उसने कहा कांपते स्वर से, रे कर्ण बेध मत मुझे निरादुर सर से। राधा का सुत तू नहीं तनय मेरा है, जो धर्मराज का वही वंश तेरा है। तू नहीं सूत का पुत्र राजवंशी है, अर्जुन समान कुरुकुल का ही अंशी है। जिस तरह 3 पुत्रों को मैंने पाया, उसी तरह था प्रथम कुछ में आया। पा तुझे धन्य थी हुई गोद यह मेरी, मैं ही अभागनी प्रथा जननी हूँ तेरी। पर मैं कुमारिका थी जब तू आया था, अनमोल लाल मैंने असमय पाया था। अतएव हाथ अपने दूध में तनय से, भागना पड़ा मुझे समाज के भय से। बेटा धरती पर बड़ी दीन है नारी, अबला होती सचमुच योषिता कुमारी। है कठिन बंद करना समाज के मुख को, सिर उठा न पा सकती पतिता निज सुख को। उस पर भी बाल अबोध काल बचपन का, सुभान सोद मुझको कुछ और पतन का। मंजुषा में धर तुझे वज्र कर मन को, धारा में आई छोड़ हृदय के धन को। धारा में आई छोड़ हृदय के धन को, संयोग सूत पत्नी ने तुझको पाला। न दया मई पर तनिक न मुझे कसाला, ले चल मैं उनके दोनों पांव धरूंगी, अग्रजा मान कर सादर अंक भरूंगी। पर एक बात सुन जो कहने आई हूँ, आदेश नहीं प्रार्थना साथ लाई हूँ। कल कुरुक्षेत्र में जो संग्राम छिड़ेगा, क्षत्रिय समाज पर कल जो प्रलय घिरेगा। उसमें न पांडवों के विरुद्ध हो लड़ तू, मत उन्हें मार यह उनके हाथ में मर तू। मेरे सुत को ही मारे, हो क्रुद्ध परस्पर ही प्रतिशोध उतारे। यह विकट दृश्य मुझसे न सहा जाएगा, अब और न मुझसे मूक रहा जाएगा। जो छिप कर थी अब तक कुरेदती मन को, बतला दूंगी वह व्यथा समय भुवन को। भागी भी तुझको छोड़ कभी जिस भय से, फिर कभी न हेरा तुझको जिस संशय से। उस जड़ समाज के सिर पर कदम धरूंगी, डर चुकी बहुत अब और न अधिक डरूंगी। थी चाह पंख मन का प्रक्षालित कर लूं, मरने से पहले तुझे अंक में भर लूं। वह समय आज रण के मिस से आया है, अवसर मैंने ही क्या अबुध पाया है। बाजी तो मैं हार चुकी थी कब की ही, लेकिन बिरंच निकला कितना निर्मोही। तुझ तक न आज तक दिया कभी आने का, यह गोपन जन्म रहस्य तुझे बतलाने का। पर पुत्र सोच अन्यथा न तू कुछ मन में, यह भी होता है कभी कभी जीवन में। अब दौड़ वत्स गोदी में वापिस आ तू, आ गया निकट विध्वंस न देर लगा तू। जा भूल द्वेष के जहर क्रोध के विष को, रे कर्ण समर में अब मारेगा किसको। 5 पांडव हैं अनुज बड़ा तू ही है, अंजन पर बना रक्ष हेतु खड़ा तू ही है। नेता बनकर में सूत्र समर का ले तू, अनुजों पर छत्र विशाल बाहु कर दे तू। संग्राम जीत कर प्राप्त विजय अति भारी, जय मुकुट पहन फिर भोग संपदा सारी। यह नहीं किसी का छल का आयोजन है, रे पुत्र सत्य ही मैंने किया कथन है। विश्वास न हो तो शपथ कौन सा खाऊं, किसकी प्रमाण के लिए यहाँ बुलवाऊं।
ये वह देख पश्चिमी तट के पास गगन में देवता दीपते जो कानक काभ वसन में। जिनके प्रताप की किरण अजय अद्भुत है, तू उन्हीं अंशुधर का प्रकाशमय सुत है। रुक प्रथा पूछेंगे लगी अस्त्रु अंचल से, इतने में आई गिरा गगन मंडल से। कुंती सारा कथन सत्य कर जानो, माँ की आज्ञा बेटा अवश्य तुम मानो। यह कह दिनेश चट उतर आए अंबर से, हो गए तिरोहित मिलकर किसी लहर से। मानो कुंती का भार भयानक पाकर, वे चले गए दायित्व छोड़ घबराकर। डूबते सूर्य को नमन निवेदित करके, कुंती के पद की धूल शीश पर धर के, राधेय बोलने लगा बड़े ही दुख से, तुम मुझे पुत्र कहने आई किस मुख से। क्या तुम्हें कर्ण से काम सूत है वह तो, माता के तन का मल अपूत है वह तो। तुम बड़े वंश की बेटी ठकुरानी हो, अर्जुन की माता कुरुकुल की रानी हो। मैं नाम गोत्र से हीन दीन खोटा हूँ, सारथी पुत्र हूँ मनुज बड़ा छोटा हूँ। ठाकुरानी क्या लेकर तुम मुझे करोगी, मल को पवित्र गोदी में कहाँ धरोगी। है कथा जन्म की ज्ञात न बात बढ़ाओ, मत छेड़ छेड़ मेरी पीड़ा उकसाओ। हाँ खूब जानता किसने मुझे जना था, किसके प्राणों पर मैं दुर्भार बना था। सह विभित यातना मनुज जन्म पाता है, धरती पर शिशु भूखा प्यासा आता है। माँ सहज स्नेह ही प्रेरित अकुला कर, पैपान कराती उर से उसे लगाकर। मुख चूम जन्म की वालांती हरण करती है, दृग से निहार अंग में अमृत भरती है। पर मुझे अंग में उठा न ले पाई तुम, पय का पहला आहार न दे पाई तुम। उल्टे मुझको असहाय छोड़कर जल में, तुम लौट गई इज्जत के बड़े महल में। मैं बचा अगर तो अपने आयुर्बल से, रक्षा किसने की मेरी काल कवल से। क्या कोर कसर तुमने कोई भी की थी, जीवन के बदले साफ मृत्यु ही दी थी। पर तुमने जब पत्थर का किया कलेजा, असली माता के पास भाग्य ना भेजा। अब जब सब कुछ हो चुका शेष दो क्षण में, आखिरी दाव पर लगा हुआ जीवन में। तब प्यार बांध कर के अंचल के पट में, आई हो निधि खोजती हुई मरघट में। अपना खोया संसार न तुम पाओगी, राधा माँ का अधिकार न तुम पाओगी। छीनने स्वतत्व का उसका तो तुम आई हो, पर कभी न यह भी मन में लाई हो। उसको सेवा तुमको सुकीर्ति प्यारी है, तुम ठकुरानी हो वह केवल नारी है। तुमने तो तन से मुझे काढ़ कर फेंका, उसने अनाथ को हृदय लगा कर सेका। मड़ीन स्नेह की उज्जवल धार हृदय से, तुम सूख गई मुझको पाते ही भय से। पर राधा ने जिस दिन मुझको पाया था, कहते हैं उसको दूध उतर आया था। तुमने जनकर भी नहीं पुत्र कर जाना, उसने पाकर भी मुझे तनय निज माना। अब तुम ही कहो कैसे आत्मा को मारूं, माता कह उसे बदल तुम्हें पुकारूं। अर्जुन की जननी मुझे न कोई दुख है, ज्यों त्यों मैंने भी ढूंढ लिया निज सुख है। जब भी पीछे की ओर दृष्टि जाती है, चिंतन में भी यह बात नहीं आती है। आचरण तुम्हारा उचित की अनुचित था, या असमय मेरा जन्मशील विहित था।
पर एक बात जिसे सोच कर मन में मैं जलता ही आया समग्र जीवन में। अज्ञात शीतलाकुल का विघ्न न माना, भुजबल को मैंने सदा भाग्य कर जाना। बाधाओं के ऊपर चढ़ धूम मचाकर, पाया सब कुछ मैंने पौरुष को पाकर। जन्मा लेकर अभिशाप हुआ बरदानी, आया बनकर कंगाल कहा एक दानी। दे दिए मोल जो भी जीवन ने मांगे, सिर नहीं झुकाया कभी किसी के आगे। पर हाय हुआ ऐसा क्यों वाम विधाता, मुझ वीर पुत्र को मिली भीरु क्यों माता। जो जमकर पत्थर हुई जाति के भय से, संबंध तोड़ भागी दुध मुहे तनय से। मर गई नहीं वह स्वयं मार सुत को ही, जीना चाहा बन कठिन क्रूर निर्मोही। क्या कहूँ देवी मैं तो ठहरा अनचाहा, पर तुमने माँ का खूब चरित्र निभाहा। था कौन लोभ थे क्या अरमान हृदय में, देखा तुमने जिनका अवरोध तनय में। शायद यह छोटी बात राज सुख पाओ, वर किसी भूप को तुम नारी कहलाओ। सम्मान मिले यस बढ़े भूबधू मंडल में, कहलाओ साध्वी सती वाम भूतल में। पाओ सुत भी बलवान पवित्र प्रतापी, मुझ सा अजन्मा नहीं मलिन परितापी। सो धन्य हुई तुम देवी सभी कुछ पाकर, कुछ भी न गंवाया तुमने मुझे गंवा कर। पर अंबर पर जिनका प्रदीप जलता है, जिनके अधीन संसार निखिल रहता है, उनकी पोथी में भी कुछ लेखा होगा, कुछ कृत्य उन्होंने भी तो देखा होगा। धारा पर सदजात पुत्र कर बहना, माँ का हो वज्र कठोर दृश्य वह सहना। फिर उसका होना मग्न अनेक सुखों में, जातक असंग का जलना अमित दुखों में। हम दोनों जब मर कर वापस जाएंगे, ये सभी दृश्य फिर से सन्मुख आएंगे। जग की आंखों से अपना भेद छिपाकर, नर वृथा तृप्त होता मन को समझाकर। अब रहा न कोई विवर शेष जीवन में, हम भली भात रक्षित हैं पटावरण में। पर हंसते कहीं अदृश्य जगत के स्वामी, देखते सभी कुछ तब भी अंतर्यामी। सबको सहेज कर नियत कहीं धरती है, सब कुछ अदृश्य पट पर अंकित रहती है। यदि इस पट पर का चित्र नहीं उज्ज्वल हो, कालिमा लगी हो उसमें कोई मल हो, तो रह जाता क्या मूल्य हमारी जय का, जग में संचित कुलसित समृद्ध समुदाय का। पर हाय न तुमने भाव धर्म के जागे, तुमने देखा नहीं पाई जीवन के आगे। देखा न दीन कतार बेटे के मुख को, देखा केवल अपने क्षण भंगुर सुख को। विधि का पहला वरदान मिला जब तुमको, गोदी में नन्हा दान मिला जब तुमको। क्यों नहीं वीर माता बन आगे आई, सबके समक्ष निर्भय होकर चिल्लाई। सुन लो समाज के प्रमुख धर्म ध्वजधारी, सुतवती हो गई मैं अनब्याही नारी। अब चाहो तो रहने दो मुझे भवन में, या जाति युच्च कर दो भेज दो वन में। पर मैं न प्राण की इस मणि को छोड़ूंगी, मातृत्व धर्म से मुख न कभी मोड़ूंगी। यह बड़े दिव्य उन्मुक्त प्रेम का फल है, जैसा भी हो बेटा माँ का संबल है। सोचो जग होकर कुपित दंड क्या देता, कुत्सा कलंक के सिवा और क्या लेता। उड़ जाती रजसी ग्लानि वायु में खुलकर, तुम हो जाती परिपूति अनल में घुलकर। शायद समाज टूटता वज्र बन तुम पर, शायद घिरते दुख के कराल घन तुम पर। शायद वियुक्त होना पड़ता परिजन से, शायद चल देता पड़ता तुम्हें भवन से। पर सह विपत्त की मार अड़ी रहती तुम, जग के समक्ष निर्भीक खड़ी रहती तुम। पी सुधा जहर को देख नहीं घबराती,
था किया प्रेम तो बढ़कर मोल चुकाती। भोगती राज सुख रहकर नहीं महल में, पालती खड़ी हो मुझे कहीं तरुतल में। लुटती जग में देवी कीर्ति तुम भारी, सत्य ही कहाती सती सुचरिता नारी। मैं बड़े गर्व से चलता शीस उठाए, मन को समेट कर मन में नहीं चुराए। पाता न वस्तु क्या कर्ण पुरुष अवतारी, यदि उसे मिली होती सुच गोद तुम्हारी। पर अब सब कुछ हो चुका व्यर्थ रोना है, गत पर विलाप करना जीवन खोना है। जो छूट चुका कैसे उसको पाऊंगा, लौटूंगा कितनी दूर कहाँ जाऊंगा। छीना था जो सौभाग्य निरादुन होकर, देने आई हो उसे आज तुम रोकर। गंगा का जल हो चुका परंतु गरल में, लेना देना उसका अब स्रव नहीं सरल है। खोला न गूढ़ जो भेद कभी जीवन में, क्यों उसे खोलती हो अब चौथे पन में। आवरण पड़ा ही सब कुछ पर रहने दो, बाकी परिभव भी मुझको ही सहने दो। पैसे वंचित गोदी से निष्कासित कर, परिवार गोत्र कुल से निर्वासित कर। फेंका तुमने मुझ भाग्यहीन को जैसे, रहने दो त्याग विषण रण आज भी वैसे। हे वृथा यत्न हे देवी मुझे पाने का, मैं नहीं वंश में फिर वापस जाने का। दीबिता आयु सारी कुलहीन कहा कर, क्या पाऊंगा अब उसे आज अपना कर। यद्यपि जीवन की कथा कलंकमयी है, मेरे सपीप लेकिन वह नहीं नई है। जो कुछ तुमने है कहा बड़े ही दुख से, सुन उसे चुका हूँ मैं केशव के मुख से। जाने सहसा तुम सबने क्या पाया है, जो मुझ पर इतना प्रेम उमड़ आया है। अब तक न स्नेह से कभी किसी ने हेरा, सौभाग्य किंतु जग पड़ा अचानक मेरा। मैं खूब समझता हूँ कि नीति यह क्या है, असमय में जन्मी हुई प्रीति यह क्या है। जोड़ने नहीं बिछुड़े बेयुक्त कुल जन से, फोड़ने मुझे आई हो दुर्योधन से। सिर पर आकर अब कुछ उपस्थित ऋण में, हिल उठा सोच परिणाम तुम्हारा मन में। अंक में न तुम मुझको भरने आई हो, कुरुपति को कुछ दुर्लभ करने आई हो। अन्यथा स्नेह की बेगमयी यह धारा, तट को मरोड़ झकझोर तोड़ कर कारा। भुज बढ़ा खींच मुझ में न क्यों आई थी, पहले क्यों यह वरदान नहीं लाई थी। केशव पर चिंता डाल अभय हो रहना, इस पार्थ भाग्यशाली का भी क्या कहना। ले गए मांग कर जनक कवच कुंडल को, जननी कुंठित करने आई रूप बल को। लेकिन यह होगा नहीं देवी तुम जाओ, जैसे भी हो सुत का सौभाग्य मनाओ। दे छोड़ भले ही कभी कृष्ण अर्जुन को, मैं नहीं छोड़ने वाला दुर्योधन को। कुरुपत का मेरे रोम रोम पर ऋण है, आसान न होना उससे कभी उऋण है। छल किया अगर तो क्या जग में यश लूंगा, प्राण ही नहीं तो उसे और क्या दूंगा। हो चुका धर्म के ऊपर न्यौछावर हूँ, मैं चढ़ा हुआ नैवेद्य देवता पर हूँ। अर्पित प्रसून के लिए न यों ललचाओ, पूजा की बेदी पर न हाथ बढ़ाओ। राधेय मौन हो रहा व्यथा निज कह के, आँखों से भरने लगी अश्रु बह बह के। कुंती के मुख में वृथा जीभ हिलती थी, कहने को कोई बात नहीं मिलती थी।
अंबर पर मोती गुथे चिकुर फैलाकर, अंजन उड़ेल सारे जग को नहलाकर। साड़ी में टाके हुए अनंत सितारे, थी घूम रही तिर अंचल निशा पसारे। थी दिशा स्तब्ध नीरव समस्त अग जग था, कुंजों में अस्त्र बोलता न कोई खग था। झिल्ली अपना स्वर कभी कभी भरती थी, जल में जब तब मछली छप छप करती थी। इस सन्नाटे में दो जन सरित किनारे, थे खड़े सिलावत मुख भाग्य के मारे। था सिसक रहा राधे सोच मन में, क्यों उबल पुड़ा असमय विष कुटिल बचन में। क्या कहे और यह सोच नहीं पाती थी, कुंती कुत्सा से दीन मरी जाती थी। आखिरी समेट निज मन को कहा प्रथा ने, आईन बेद पर का मैं फूल उठाने। पर के प्रसून को नहीं नहीं पर धन को, थी खोज रही मैं अब तो अपने ही तन को। पर समझ गई वह मुझको नहीं मिलेगा, बिछड़ी डाली पर कुसुम न आन खिलेगा। तब जाती हूँ क्या और सकूंगी कर मैं, दूंगी आगे क्या भला और उत्तर मैं। जो किया दोष जीवन भर दारुण रहकर, मेटूंगी क्षण में उसे बात क्या कहकर। बेटा सचमुच ही बड़ी पापनी हूँ मैं, मानव रूप में विकट सांपनी हूँ मैं। मुझसी प्रचंड अघमई कुटिल हत्यारी, धरती पर होगी कौन दूसरी नारी। तब भी मैंने ताड़ना सुनी जो तुझसे, मेरा मन पाता वही रहा है मुझसे। यस ओढ़ जगत को छलती आई हूँ, पर सदा हृदय तल में जलती आई हूँ। अब भी पर मन है खिंची अग्नि की रेखा, त्यागते समय मैंने तुझको जब देखा। पेटिका बीच में डाल रही थी तुझको, टुक टुक तू कैसे ताक रहा था मुझको। वह टुकुर टुकुर का तार अलोकन तेरा, और शिलाभूत सर्पिणी सदृश मन मेरा। ये 2 ही सालते रहे हैं मुझको, रे कर्ण सुनाऊं व्यथा कहाँ तक तुझको। लज्जित होकर तू बिथा वत्स रोता है, निर्घोष सत्य का कब कोमल होता है। धिक्कार नहीं तो मैं क्या और सुनूंगी, कांठे बोए थे कैसे कुसुम चुनूंगी। धिक्कार ग्लानि कुत्सा पछतावे को ही, लेकर तो बीता है जीवन निर्मोही। थे अमित बार अरमान हृदय में जागे, धर दूं उधार अंतर में तेरे आगे। पर कदम उठा पाई न ग्लानि में भरकर, सामने हो गई पाई कुत्सा से डर कर। लेकिन जब कुरुकुल पर विनाश छाया है, आखिरी घड़ी ले प्रलय निकट आया है। तब किसी तरह हिम्मत समेट कर सारी, आई मैं तेरे समीप भाग्य की मारी। सोचा कि आज भी अगर चूक जाऊंगी, भीषण अनर्थ फिर रोक नहीं पाऊंगी। पर इसलिए शक्तियां की मन सभी संजोकर, सब कुछ सहने के लिए समुदित होकर। आई थी मैं गोपन रहस्य बतलाने, सोदर बध के पातक से तुझे बचाने। सो बता दिया बेटा किस माँ का तू है, तेरे तन में किस कुल का दिव्य लहू है। अब तू स्वतंत्र है, जो चाहे वह कर तू, जा भूल द्वेष अथवा अनुज से लड़ तू। कढ़ गई कलक जो कसक रही थी मन में, हाँ एक कलक रह गई छिन्न जीवन में। थे मिले लाल 6 पर वाम विधाता, रह गई सदा 5 सुतों की माता। अभिलाष लिए तो बहुत बड़ी आई थी, पर आस नहीं अपने बल को लाई थी। था एक भरोसा यही कि तू दानी है, अपनी अमोघ करुणा का अभिमानी है। थी विदित वत्स तेरे यह कीर्ति निराली, लौटता न कोई कभी द्वार से खाली। पर मैं अभागिन ही अंचल फैलाकर, जा रही रिक्त बेटे से भीख ना पाकर।
फिर भी तू जीता रहे न अपयस जाने, संसार किसी दिन तुझे पुत्र पहचाने। अब आक्षण भर मैं तुझे अंक में भर लूं, आखिरी बार तेरा आलिंगन कर लूं। ममता जम कर हो गई शिला जो मन में, जो चीर फूट कर सूख गया था तन में। वह लहर रहा फिर उर में आज उमड़ कर, वह रहा हृदय के कूल किनारे भर कर। कुरुकुल की रानी नहीं कुमारी नारी, वह दीनहीन असहाय ग्लानि की मारी। सिर उठा आज प्राणों में झांक रही है, तुझ पर ममता के चुंबन आंक रही है। इस आत्मदाह पीड़िता विसारण कली को, मुझ में बुझ खोले हुए दग्ध रमणी को। छाती के सुत को लगा तनिक रोने दे, जीवन में पहली बार धन्य होने दे। माँ ने बढ़कर जैसे ही कंठ लगाया, हो उठी कंटकित पुल कर्ण की काया। संजीवनी छूट गई चीज कुछ तन में, वह चला स्निग्ध प्रणव कहीं से मन में। पहली वर्षों में मही भीगती जैसे, भीगता रहा कुछ काल कर्ण भी वैसे। फिर कंठ छोड़कर बोला चरणों में आकर, मैं धन्य हुआ बिछुड़ी गोदी को पाकर। पर हाय सत्व मेरा न समझ पर लाई, माथा सचमुच तू बड़ी देर से आई। अतएव न्यास अंचल का ले न सकूंगा, पर तुझे रिक्त जाने भी दे न सकूंगा। कि पूर्ण सभी की सभी तरह अभिलाषा, जाने दू कैसे लेकर तुझे निराशा। लेकिन पढ़ता हूँ पाँव जननी हठ त्यागे, बनकर कठोर मुझसे मुझको मत मांगे। केवल निमित्त संगर का दुर्योधन है, सच पूछो तो यह कर्ण पार्थ का रण है। छीनो सुयोग मत मुझे अंग में लेकर, यस मुकुट मान कुल जाति प्रतिष्ठा देकर। विष तरह तरह का हंसकर पीता आया, बस एक ध्येय ही हित में जीता आया। उस विजित पार्थ को कभी कीर्ति पाऊंगा, अप्रतिम वीर वसुधा पर कहलाऊंगा। आ गई घड़ी वह प्रण पूरा करने की, रण में खुलकर मरने और मारने की। इस समय नहीं मुझ में शैथिल्य भरो तुम, जीवन व्रत से मत मुझको विमुख करो तुम। अर्जुन से लड़ना छोड़ कीर्ति क्या लूंगा, क्या स्वयं आप अपने को उत्तर दूंगा। मेरा चरित्र फिर कौन समझ पाएगा, सारा जीवन ही उलट पलट जाएगा। तुम दान दान रट रही किंतु क्या माता, पुत्र ही रहेगा सदा जगत में धाता। दुनिया तो उससे सदा सभी कुछ लेगी, पर क्या माता भी उसे नहीं कुछ देगी। मैं एक कर्ण अतएव मांग लेता हूँ, बदले में तुझको 4 कर्ण देता हूँ। छोड़ूंगा मैं तो कभी नहीं अर्जुन को, तोड़ूंगा कैसे स्वयं पुरातन प्रण को। पर अन्य पांडवों पर मैं कृपा करूंगा, पाकर भी उनका जीवन नहीं हरूंगा। अब जाओ हर्षित हृदय सोच यह मन में, पालूंगा जो कुछ कहा उसे मैं रण में। कुंती बोली रे हठी दिया क्या तूने, निज को लेकर ले लिया नहीं क्या तूने। बनने आई थी 6 पुत्रों की माता, रह गया वाम पर वाम ही विधाता। पाकर न एक को और एक को खोकर, मैं चली 4 पुत्रों की माता होकर। कह उठा कर्ण 6 और 4 को भूलो, माता यह निश्चय मान मोद में फूलो। जीते जो भी यह समर झेल दुख भारी, लेकिन होगी माँ अंतिम विजय तुम्हारी। रण में कटकर मर कर जो भी हानि सहेंगे, 5 के 5 ही पांडव किंतु रहेंगे। कुरुपति न जीत कर निकला अगर समर से, या मिली वीर गति मुझे पार्थ के
शिखर से। तुम इसी तरह गोदी की धनी रहोगी, पुत्रनी 5 पुत्रों की बनी रहोगी। पर कहीं काल का कोप पार्थ पर बीता, वह मरा और दुर्योधन रण जीता। मैं एक खेल फिर जग को ही दिखलाऊंगा, जय छोड़ तुम्हारे पास चला आऊंगा। जग में जो भी निर्दलित प्रताड़ित जन हैं, जो भी निहीन निंदनित है निर्धन है, यह कर्ण उन्हीं का सखा बंधु सहचर है। विधि के विरुद्ध ही उसका रहा समर है। सच है कि पांडवों को न राज्य का सुख है, पर केशव जिनके साथ उन्हें क्या दुख है। उनसे बढ़कर मैं क्या उपकार करूंगा, है कौन त्रास केवल मैं जिसे हरूंगा। हाँ, अगर पांडवों की न चली इस रण में, वे हुए हतप्रभ किसी तरह जीवन में। राधेय न कुरपत का सहजेता होगा, वह पुनः निस्व दलितों का नेता होगा। है अभी उदय का लग्न दृश्य सुंदर है, सब और पांडु पुत्रों का कीर्ति प्रखर है। अनुकुल की ज्योति घड़ी न मोरी होगी, मैं आऊंगा अब रात अंधेरी होगी। यश मान प्रतिष्ठा मुकुट नहीं लेने को, आऊंगा कुल को अभय दान देने को। परिभव प्रदाह भ्रम भय हरने आऊंगा, दुख में अनुजों को भुज भरने आऊंगा। भीषण विपत्ति में उन्हें जननी अपना कर, बांटने दुख आऊंगा हृदय लगाकर। तन में नवीन आभा भरने आऊंगा, किस्मत को फिर ताजा करने आऊंगा। पर नहीं कृष्ण के कर की छाह जहाँ है, रक्षिका स्वयं अच्युत की बाह जहाँ है। उस भाग्यवान का भाग्य छार क्यों होगा, सामने किसी दिन अंधकार क्यों होगा। मैं देख रहा कुरुक्षेत्र के रण को, नाचते हुए मनुजों के महामरण को। शोणित से सारे मही क्लीन लथपथ हैं, जा रहा किंतु निर्बाध पार्थ के रथ हैं। है काट रहा हरि आप तिमिर की कारा, अर्जुन के हित बह रही उलट कर धारा। सतपाश व्यर्थ रिपु का दल फैलाता है, वह जाल तोड़ कर बाहर निकल आता है। मैं देख रहा हूँ जननी कल क्या होगा, इस महासमर का अंतिम फल क्या होगा। लेकिन तब भी तनिक मन घबराता है, उत्साह और दुगना बढ़ता जाता है। बज चुका काल पटहु भयानक क्षण है, दे रहा निमंत्रण सबको महामरण है। छाती के पूरे पुरुष प्रलय झेलेंगे, झंझा की उलझी लट खींचे खेलेंगे। कुछ भी न बचेगा शेष अंत में जाकर, विजयी होगा संतुष्ट तत्व क्या पाकर। कौरव विलीन जिस पथ पर हो जाएंगे, पांडव क्या उससे भिन्न राह पाएंगे। है एक पंथ कोई जीते या हारे, खुद मरे या कि बढ़कर दुश्मन को मारे। एक ही देश दोनों को जाना होगा, बचने का कोई अन्य बहाना होगा। निस्सार दोह की क्रिया व्यर्थ यह रण है, खोखला हमारा और प्रार्थ का प्रण है। फिर भी जाने किस लिए न हम रुकते हैं, चाहता जिधर की काल उधर झुकते हैं। जीवन सरिता की बड़ी अनोखी गति है, कुछ समझ नहीं पाती मानव की हिम्मती है। बहती प्रचंडता से सबको अपना कर, सहसा खो जाती महासिंधु को पाकर। फिर लहरधार बुध बुध को नहीं निशानी, सबकी रह जाती केवल एक कहानी। सब मिले हो जाते विलय एक ही जल में, मूर्तियां पिघल जाती की धातु तरल में। सो इसी पुण्य भू कुरुक्षेत्र में कल से, लहरें हो एकाकार मिलेंगी जल से। मूर्तियां खूब आपस में टकराएंगी, तारल्य बीच में गरल खोकर जाएंगी। आपस में हूँ हम खरे किया हूँ खोटे, पर काल बलि के लिए सभी हैं छोटे। छोटे होकर कल में सब साथ मरेंगे, शत्रुता न जाने कहाँ समेत धरेंगे। लेकर चिंता यह वृथा बात जाने दो, जैसा भी हो कल का प्रभाव आने दो। देखती किसी की तरफ न उजियाली है, सत्य ही आज की रात बड़ी काली है। चंद्रमा सूर्य तम में जब छिप जाते हैं, किरणों को अन्वेषी जब अकुलाते हैं।
तब धूमकेतु बस इसी तरह आता है, रोशनी जरा मरघट में फैलाता है। हो रहा मौन राधे चरण को छूकर, दो बिंद अश्रु के गिरे त्रिकों को छूकर। बेटे का मस्तक सूंच बड़े ही दुख से, कुंती लौटी कुछ कहे बिना ही मुख से। तो मित्रों, 5वें सर्ग का काव्य पाठ यहीं समाप्त होता है। आशा करता हूँ कि आपको यह काव्य पाठ भी बहुत पसंद आएगा।